आपने शायद सुना होगा कि छींक को रोकने से आपकी जान जा सकती है, लेकिन क्या यह वास्तव में सच है? खैर, छींकने और उन्हें रोके रखने में बहुत ताकत होती है। इससे वह ऊर्जा आपके शरीर के अंदर ही रह जाती है। इससे कान का पर्दा फटना या रक्त वाहिका फटने जैसी छोटी मोटी जटिलताएं हो सकती हैं, और ऐसे दावे किए गए हैं कि इससे फेफड़े ढह सकते हैं और यहाँ तक कि मस्तिष्क धमनी विस्फार भी हो सकता है। लेकिन ये दावे सत्यापित नहीं हैं, जिसका मतलब है कि इन्हें दबाए रखना संभवतः इससे आपकी जान नहीं जाएगी।